दोस्तों किसान भाई देख सकते हो पशु मंडी की सबसे बड़ी पेज देख सकते हो। काफ़ी पुराना है दोस्तों, काफ़ी बड़ी हाइट देखने को मिली इस बेस की काचूत पशु मंडी से। ऑर्डर बहुत एक बढ़िया, स्थानों की बनावट देख सकते हो काफ़ी बढ़िया, एकदम अच्छी कद काटी की बेस देख सकते हो। देख सकते हो काफ़ी बड़ी बेच देखने मिलेगी। ये भी एक व्यापारी की बेच है। देते इसके बारे में जानकारी, क्या डिमांड है क्या नहीं इस बेच की, देख सकते हो काफ़ी बढ़िया इस बेच की मांग है। क्या मांगे भाई इसकी? दूध कितना है इसके नीचे? 5 लीटर एक टाइम का दूध। इसके नीचे पाड़ा पाड़ी कहाँ की बेच है ये? कहाँ की बेच है? कहाँ श्रुति मारवाड़ की है ना। लास्ट कहाँ तक छोड़ दोगे इसको? 75,000 तक। तो दोस्तों देख सकते हो 5 लीटर एक टाइम, मतलब दोनों टाइम मिलाकर 10 लीटर दूध इस बेस का। फाइनल 75,000 मांगे, फाइनल 75 तक इस बेस को छोड़ देंगे। देख सकते हो एकदम बुरा नस्ल की बेस। या भैया आपको चला के दिखा रहे, देख सकते हो काफ़ी बढ़िया इस बेस की डिमांड है। ऑर्डर देख सकते हो काफ़ी बढ़िया इस बेस की, मतलब छोटे हाथी बेस जैसी बेस दिख रही है आपको। देख सकते हो काफ़ी बढ़िया बेस है।